कफ सिरप जो एक ही पल में दवा से जहर बन गई और कई मासूमों की जान ले ली। इस जहरीली कफ सिरप का असर मध्य प्रदेश और राजस्थान में देखने को मिला। हाल ही में मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में एक 18 महीने की बच्ची धानी ने नागपुर में दम तोड़ दिया। इस मासूम की मौत के साथ अब तक मासूम बच्चों की मौत का आंकड़ा 15 तक पहुंच गया है। ये आंकड़े और बढ़ सकते हैं। देश भर में इस किलर कफ सिरप का असर देखने को मिल रहा है। मामले की जांच हो रही है, लेकिन जितनी तेजी से जांच हो रही है उतनी ही तेजी से बच्चों की जान को भी खतरा हो रहा है। फिलहाल के लिए इतना ही। कफ सिरप के प्रोडक्शन में हुई इस लापरवाही और बच्चों की जा रही जान पर आपका क्या कहना है, कमेंट कर बताएं। देखते रहिए न्यूज़ 18। मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने 2 साल से छोटे बच्चों के लिए कफ सिरप्स बैन कर दी हैं, बहुत सारी कफ सिरप्स, और साथ में 2 से 5 साल के बच्चों के बीच में ये भी कहा गया है कि उनको विदाउट डॉक्टर प्रिस्क्रिप्शन के दवाई ना दी जाए। फैसला गलत नहीं है, पर एक जल्दी में लिया गया फैसला है। कुछ बच्चों को कफ सिरप से प्रॉब्लम हुई है और उसकी वजह से आप पहले डिटेल्स में जाइए, किस कफ सिरप से प्रॉब्लम हुई है, क्या सॉल्ट था, क्या कंपाउंड था, बना कहाँ था, कहाँ से था, ये जानना ज़रूरी है। हालांकि अगर हम मेडिकल साइंस की बात करें तो 2 साल से छोटे बच्चों को वैसे भी कफ सिरप की ज़रूरत नहीं होती है।